क्या आप केदारनाथ यात्रा के लिए हेलीकॉप्टर की सर्विस देख रहे हैं, उसकी टिकट की सर्च कर रहे हैं तो सावधान हो जाइए। मार्केट में कई सारे स्कैमर घूम रहे हैं जो आपको हेलीकॉप्टर टिकट बेचने की कोशिश करते हैं, वो भी प्री टिकट। मैं आपको बता दूं, केवल एक वेबसाइट है IRCTC की, जिससे आप जेन्युइन टिकट प्राप्त कर सकते हैं और अपनी यात्रा कर सकते हैं। लेकिन मई जून में उसके मिलने का चांस बहुत कम होता है, इसलिए अपनी पैदल यात्रा करने की कोशिश कीजिए। अगर पैसा हो तो देहरादून से 4 धाम का पूरा पैकेज लीजिए।